गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम टू द फिजिक्स क्लास। अवर टुडेज टॉपिक इज एक्सेलरेशन। सो व्हाट इज एक्सेलरेशन? सो बेसिकली इफ वी सी द चेंज ऑफ वेलोसिटी, द हाउ वेलोसिटी और स्पीड चेंजेस विद टाइम। सी स्टूडेंट, फर्स्ट वी स्टडीड डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट, देन वी स्टडीड हाउ डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट चेंजेस विद टाइम, and that was velocity and speed. Now we will see how velocity and speed changes with time. So this is called acceleration. So this is basically rate of change of velocity of an object with time. How the velocity changes? If now the velocity is 5 meter per second, after some time what will be the velocity of the object? Will it increase, will it decrease, or will it remain same? Suppose it increase, then we say there is change in velocity. Then here what happens, what physical quantity is used to describe this? That is known as acceleration. So acceleration, change in velocity upon time taken. So basically, what are the SI units? Its SI unit is meter per second square, and CGS unit centimeter per second square. MLT formula is ka hai, m square L1 t minus 2. After that, types. So here we have types of acceleration. First is uniform acceleration. What is uniform? Agar velocity change nahi hoti, if velocity does not change with time, it jo hai changes by equal interval. Ki maan lo first 5 maan lo first second mein uski velocity jo hai wo change hui by an amount 2, theek hai. Then next second bhi humne dekha, uski velocity change hui by an amount 2. तो हर बार हर सेकंड में उसकी जो वेलोसिटी इंक्रीज हो रही है, दैट इज़ इन स्टेप ऑफ 2 2 2 2, मींस फर्स्ट, इफ फर्स्ट सेकंड में आपकी वेलोसिटी अगर 2 है तो नेक्स्ट सेकंड में 4, नेक्स्ट सेकंड में 6, नेक्स्ट सेकंड में 8, सो इट इज़ इंक्रीजिंग विद द स्टेप ऑफ 2, और इट मे बी डिक्रीजिंग, बट द अमाउंट शुड बी इक्वल, देन दैट acceleration is known as uniform acceleration. But if it is not equal, suppose in first second it increased by 2, but in second second it increased by 3 or 4, then we cannot say this is a uniform acceleration. Then that is known as variable acceleration. Next we have average acceleration. सो अगर कोई ऑब्जेक्ट वेरिएबल वेलोसिटी से जा रहा है, कभी उसकी वेलोसिटी कम हो रही है, कभी उसकी ज़्यादा हो रही है, तो उसकी जो एवरेज एक्सेलरेशन है वो होती है उसने मतलब टोटल टाइम कितना लिया और उसका टोटल चेंज कितना आया। इनिशियल और फाइनल वेलोसिटी देखते हैं और इनिशियल और फाइनल वेलोसिटी में टोटल टाइम कितना लगा, टाइम इंटरवल वो लेते हैं, दैट इज़ नोन एज एवरेज एक्सेलरेशन। देन वी हैव इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन। इंस्टेंटेनियस बिल्कुल स्पीड के जैसे, जैसे हमने पढ़ी थी इंस्टेंटेनियस स्पीड, वैसे ही ये होती है कि किसी भी एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम, है ना, किसी भी टाइम के किसी भी पॉइंट के ऊपर अपने देखें कि एक्सेलरेशन कितनी है, देन दैट एक्सेलरेशन इज नोन एज इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन। We also have positive acceleration, negative acceleration. कि अगर किसी object की velocity जो है वो बढ़ रही है, it is increasing with time, then the acceleration is positive. अगर it is decreasing in with time, then it is known as negative acceleration. इसका other नाम है retardation और deacceleration. So these are the two names of negative acceleration. Next we have kinematic equations
for uniformly accelerated motion. So we have studied in 9th class three equations of motion. First is v is equal to v naught plus at, or we can say v is equal to u plus at. Here v naught is initial velocity. Second equation of motion is s is equal to v naught t plus half at square, or we can say s is equal to u, क्योंकि यहाँ पे जो आप वहाँ पे u पढ़ते थे यहाँ पे v naught से लिखा हुआ है, तो ये कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, you can also write u. So students, third equation of motion is v square is equal to v naught square plus 2as. Okay, this is your third equation. ये equation सामने पढ़ी हुई है, लेकिन यहाँ पे जो fourth equation नहीं आ रही है, that is the s nth is equal to v naught plus a by 2 into 2n minus 1. This is your fourth equation of motion, और ये नहीं है इसमें. उसके बाद इनको जैसे ड्राइव करना है, तो ड्राइव कैसे करना है, हमने मान लेना है कि एनी ऑब्जेक्ट मूविंग विद कांस्टेंट एक्सलरेशन अलोंग पॉजिटिव एक्स एक्सिस. तो कोई भी ऑब्जेक्ट है पॉजिटिव एक्स एक्सिस में जा रहा है, वो दिस इज ओ इज इट्स ओरिजिन एंड इट इज मूविंग इन द डायरेक्शन ऑफ एक्स. यहाँ पे इसकी इनिशियल वेलोसिटी इनिशियल पोजीशन क्या है, इनिशियल पोजीशन इज एक्स नॉट. तो फाइनल पोजीशन मान लो किसी भी टाइम के ऊपर एंड एनी टाइम टी, इट्स पोजीशन इज एक्स. इनिशियल वेलोसिटी को कैसे लिखते हैं, वी नॉट से, एंड दिस इज एट एनी टाइम टी इट्स पोजीशन इज एक्स, क्योंकि पोजीशन बदलेगी ना टाइम के हिसाब. तो अगर टाइम ज़ीरो है, टाइम ज़ीरो मीनिंग इनिशियल स्टार्ट हुआ है जब, तो ज़ीरो टाइम के ऊपर उसकी पोजीशन एक्स नॉट है और वेलोसिटी वी नॉट है. लेकिन आफ्टर टाइम टी एट एनी इंस्टेंट इट्स स्पीड इट्स पोजीशन इज एक्स एंड इट्स वेलोसिटी इज वी. आफ्टर दैट वेलोसिटी आफ्टर अ सर्टेन टाइम, ठीक है, तो एज वी नो एक्सलरेशन फॉर्मूला ऑफ एक्सलरेशन इज चेंज इन वेलोसिटी अपॉन टाइम टेकन. तो चेंज इन वेलोसिटी कितना हुआ, इनिशियल वेलोसिटी कितनी थी, वी नॉट, लेकिन आफ्टर टाइम टी उसकी वेलोसिटी कितनी हो गई, वी. तो वी माइनस वी नॉट इज द चेंज इन वेलोसिटी. टाइम टेकन, टाइम कितना लिया, देखो पहले उसका टाइम कितना था, जीरो इनिशियल में. आफ्टर टाइम टी हमने देखा तो उसकी वेलोसिटी हो गई वी. तो कितना टाइम लगा उसको वी वेलोसिटी के पर पहुंचने के लिए, टी टाइम. सो चेंज इन टाइम इज टी माइनस जीरो. तो इस तरीके से हमने फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन यहाँ से निकाल ली, दैट इज़ वी इज इक्वल टू वी नॉट प्लस ए टी. सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन भी ऐसी आएगी, सिंपल है. हमें पता है कि एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, एवरेज वेलोसिटी इज इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम. तो यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट हुई है एक्स माइनस एक्स नॉट, और टाइम कितना लिया है उसने, टी. तो वी नो दैट also the formula of average velocity is also equal to initial velocity plus final velocity upon 2, क्योंकि ये दो formula हम जानते हैं. तो इस तरीके से average velocity is equal to v naught plus v, क्योंकि v naught initial velocity है plus final velocity ये हो गई, ठीक है. तो यहाँ पे हमने ये formula लगा के, अब देखो इधर भी हमने दो formula ही निकाल लिए, किसके, एवरेज वेलोसिटी के, ठीक है. तो अब इस इक्वेशन में हम वी एवरेज की वैल्यू ये वाली पुट कर देंगे, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ से एक्स माइनस एक्स नॉट सेम आएगा, वी एवरेज की वैल्यू ये वाली है, ये पुट कर दी इनटू टी. तो उसके बाद सॉल्व करके हमने फाइनल इक्वेशन बना ली, एक्स इज इक्वल टू एक्स नॉट प्लस वी नॉट टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर. यहाँ इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, एस इज इक्वल टू वी नॉट टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर.
After that, we know that v is equal to, हमने ये फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन बनाई है, और हमारी एवरेज वेलोसिटी डिस्प्लेसमेंट उससे निकाल दिया हमने कि डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू एवरेज वेलोसिटी इनटू टाइम। तो यहाँ पे हमने इसकी वैल्यू कर दी एवरेज वेलोसिटी की, उसके बाद ये हमारे पास इक्वेशन आ गई। आफ्टर दैट हमने इसको और इसको, मतलब इक्वेशन 4 और इक्वेशन 5 को आपस में मल्टीप्लाई कर दिया। आफ्टर मल्टीप्लिकेशन एंड सॉल्विंग वी गेट दिस इक्वेशन, एंड दिस इज कॉल्ड द थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन। आफ्टर दैट वी हैव फोर्थ इक्वेशन ऑफ मोशन, कि हमने मान लिया कि डिस्टेंस कवर्ड इन nth सेकंड। अब नाउ वी विल फाइंड आउट कि nth सेकंड में कितना डिस्टेंस कवर हुआ था। तो नाउ वी विल कंसीडर हेयर, नाउ स्टूडेंट्स हमने यहाँ पे मान लिया कि एस एन माइनस वन, इसका क्या मीनिंग है कि जब टाइम एन माइनस वन है तो उसका जो है डिस्प्लेसमेंट क्या है, और एस एन मीन्स जब टाइम एन है तो उसका डिस्टेंस क्या है। नाउ स्टूडेंट्स हमें पता है कि डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है, दैट इज एस इज इक्वल टू वी नॉट टी प्लस हाफ ए टी स्क्वेयर। तो स्टूडेंट्स यहाँ से वी कैन फाइंड आउट इफ वी पुट टी इज इक्वल टू एन माइनस वन, देन व्हाट विल वी गेट एट प्लेस ऑफ टी, वी विल पुट एन माइनस वन, एन माइनस वन। उसके बाद स्टूडेंट्स इफ वी पुट टी इज इक्वल टू एन, देन वी विल गेट दिस इक्वेशन, एंड हाउ वी कैन गेट एस एंथ बाय जस्ट वी फाइंड आउट द डिफरेंस बिटवीन एस एन एंड एस एन माइनस वन, सो दैट विल गिव अस एस एंथ। तो स्टूडेंट्स हमने क्या करना है, एस एन से एस माइनस वन को माइनस कर देना है, तो माइनस करके एंड आफ्टर सॉल्विंग वी विल गेट एस एंथ, एंड एस एंथ मीन्स कि उसने ऑब्जेक्ट ने एस एंथ सेकेंड में कितना डिस्टेंस कवर किया, एंड दैट विल बी इक्वल टू वी नॉट प्लस ए बाई टू टू एन माइनस वन। सो हेंस वी हैव डराइव्ड ऑल फोर इक्वेशन ऑफ मोशंस। इन नेक्स्ट वीडियो वी विल डिस्कस ग्राफ्स, दैट इज डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ एंड स्पीड टाइम ग्राफ।